क्या आप जानते हैं, छिंदवाड़ा में एक खांसी की दवा ने बच्चों की जिंदगी छीन ली। खांसी से राहत देने वाली दवा पीने के बाद 19 बच्चों की मौत हो गई। जांच में सामने आया, सिरप में जहरीला केमिकल डाइथाइलिन ग्लाइकॉल मिला था। ये केमिकल कारों में एंटी फ्रीज में इस्तेमाल होता है, लेकिन शरीर में जाए तो किडनी फेल कर देता है। इस सिरप को बनाने वाली श्रीसन फार्मा कंपनी पर केस दर्ज हो चुका है। लोग पूछ रहे हैं, इतनी बड़ी गलती कैसे हुई? क्या हमारी दवाएं सुरक्षित हैं? हम सबको सावधान रहना होगा। बिना डॉक्टर की सलाह के दवा न दें और हमेशा दवा की कंपनी का नाम जरूर देखें। दवा भरोसे की होती है, लेकिन सतर्क रहना जरूरी है। अगर आप चाहते हैं कि ऐसे हादसे दोबारा न हो, तो इस वीडियो को जरूर शेयर करें।